देखने से कुछ नहीं होता, झूठ क्यों बोल रही हो? नजर दी पे अभी तो कुछ और बोल रही थी। वैसे भी नजर मिलाओगी तो यही सब होगा। सानिया, तो जोक हमारे है कि सानिया जी आप बहुत सुंदर हो। ये कौन सा साड़ी है भाई? गूंगा है बेचारा, उसका भी दिल करता होगा हाथ में हाथ डाल दो। अरे भाई अब कुछ बोल भी दे, ऐसे दाल नहीं गलेगा। मैं बोल रहा हूँ आप बहुत सुंदर हो। देखा, खुश हो गई ना? अब हाथ मांगो। लड़की पटाने का एक और नया तरीका सामने आ गया। अब मैं भी ट्राई करूंगा किसी पे। मतलब आप सुंदर लड़का देखने में मजाक करना चालू। मैं हिंदी कब बोला? क्या बोला तूने? सुंदर? मुंह तो छछूंदर जैसा लगता है। बहुत दूर है क्या? ओके थैंक यू मम्मी। इसीलिए कहता हूँ कम खाओ, जिम करो, फिटनेस पर ध्यान दो। ये बहाना मत बनाओ कि खाए पिए घर का हूँ। खाली सुंदर लड़के से वीडियो बनवाता हूँ, नहीं तो लड़कों को भी पकड़ सकता है, नहीं पकड़ा। रेडी? ओहो, लड़की तो पिघल गई। अब प्रपोज भी कर दो, एक्सेप्ट कर लेगी 100%। वाह, पूरा मेढक की तरह उछल करके फाट मारा। रूप मेरा निकला करो रूप की रानी, क्योंकि आपकी सुंदरता तभी तक है जब आपके मेकअप पे गिरने लगे वो पानी। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। आ गया स्वाद। और सुनो सैली, वीडियो को रुकने नहीं देना है, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, इतनी तो ताकत होगी। एक शेयर करने की ताकत तो होगी, कि वो भी नहीं।